मेरा मजाक बनाते हैं, ये मेरे दोस्त हैं, वो मेरा मजाक बनाते हैं फिर खुद ही जबरदस्ती हंसाया करते हैं। कमीने मेरे जनाजे को भी फॉर्च्यूनर पे ले जाने की बात करते हैं। कमीने, तवज्जो चाहूंगा इस लाइन पे कि कमीने मेरे जनाजे को भी फॉर्च्यूनर पे ले जाने की बात करते हैं कि वो तो मंजर ही कुछ ऐसा था कि उन्हें रोना पड़ा। वो तो मंजर ही कुछ ऐसा था कि उन्हें रोना पड़ा, वरना वो तो मेरी अर्थी पे भी नोट उड़ाने की बात किया करते हैं।